बंधुगण थंडा काश भली समस्या जदि आपनकु थरे होई जाए तेबे आपनकु बहुत कष्ट अनुभव होता है। एमिति परिस्थिति रे आपण अनेक घरोई उपचार प्रयोग करिथांती, मेडिसिन रो सेवन मध्य करिथांती, सेथिरु आपनकु विशेष आराम मिली न थाए। आज मु आपनकु एमिति घरोई उपचार बनाइबा सिखाइबी जहा सेवन द्वारा आपण थंडा काश भली समस्या तुरंत भल होई जिवो। यही उपचारटी बहुत पुरातन घरोई उपचार अटे एवं एथिपाई आपनकु विशेष सामग्रीर आवश्यकता पड़ी न थाए। एथिरे व्यवहृत समग्र सामग्री आपणक घरु आपनकु बहुत सहजरे मिली जिवो। तेबे आसंतु जानिबा थंडा काश बा कफ भली समस्या को भल करिबा पई आपण केमिति एही घरोई उपचार को बनाइबे एवं आपण एहार सेवन केमिति करिवे। ताहा पूर्वरु एही वीडियो को गोटे लाइक करंतु एवं आम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे आसुथिबा बेल र आइकन को मध्य प्रेस करंतु। बंधुगण एथिपाई आपनकु प्रथम सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे पानपत्र। थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई पानपत्र बहुत अधिक चमत्कारी होइथाए। आयुर्वेदिक रे वर्णित अछि पानपत्र आपणकर शरीररु अनेक प्रकार रोग दूर करिथाए। थंडा काश एवं कफ भली समस्या पई आपण पानपत्र प्रयोग करिपरिबे। एथिरु एंटी इन्फ्लेमेटरी, एंटीबैक्टेरियल एवं एंटी फंगल गुण मिलिथाए जहा आपणकर काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। प्रथमे मु एठारे दुईटी पानपत्र नै अछि एवं एहाकु भल भाबरे धोई देइछि। तापर आपणको आवश्यक गोलमरीच। बंधुगण गोलमरीच रे मध्य एंटीबैक्टेरियल, एंटी फंगल प्रॉपर्टीज मिलिथाए जहा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। आपण एथि पई 3 रु 4टी गोलमरीच प्रयोग करंतु। एबे आपनको आवश्यकता तुलसी पत्र। तुलसी पत्र आपणक पई केते लाभदायक होइथाए एहा तो आपण जानिथिबे। बंधुगण तुलसी पत्ररु मध्य एमिति तत्व मिलिथाए जहा आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। बंधुगण आयुर्वेदिक रे एहाकु संजीवनी मध्य कुहा जाइथाए। तुलसी पत्रर प्रयोग आपण निहाती एथिपई करंतु। तुलसी पत्रर प्रयोग आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। आपण चाहिले अधिक पत्र मध्य एथिरे मिसाई परिबे। देखंतु मु 5टी तुलसी पत्र को धोई एथिरे पकेई देली एवं बंधुगण एथिपई शेष सामग्री आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे पियाज। पियाज आपणकर रोषेई घरु आपनकु बहुत सहजरे मिली जाए किंतु छोट साइज रो पियाज आपण एथिरे प्रयोग करंतु। देखंतु मु गोटिए छोट साइज रो पियाज नै अछि एवं एथिरु चोपा भल भाबरे काढी देइछि। एही पियाज को आमे एथिरे प्रयोग करिबा। पियाज रु मध्य एमिति अनेक प्रकारर तत्व मिलिथाए जहा हम शरीर पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। एहा मध्य आपणकर थंडा काश एवं कफ भली समस्या को दूर करिबा पई बहुत अधिक लाभदायक होइथाए। एही उपचारटी बहुत पुरातन एवं प्राकृतिक घरोई उपचार अटे। एथिरे आपणक शरीर को कोनोसी क्षति पहुंचाई न थाए। जदि आपणक भीषण थंडा काश एवं कफ होइछि तेबे आपण एही उपचारर प्रयोग करंतु। एथिरु आपणक निश्चित फायदा मिलिबो। एही 3टी सामग्री को एका संगरे नियंतु। ताहाकु एमिति भाबरे भांगी दियंतु। एबे आपण एहाकु चोबाई नियंतु। धीरे धीरे आपण पान चोबाइबा भली एहाकु चोबाई दियंतु एवं एथिरु जेउ रस बाहरिबो ताहाकु आपण रोकी दियंतु। बंधुगण एही उपचार को आपनकु दिन रे 3 रु 4 थर प्रयोग करिबाकु हेबो। आपनकु थंडा एवं आपणकर छाती रे बहुत अधिक कफ फसी जाइछि आपण एही परि भाबरे उपचारर प्रयोग करंतु। दिनुकु 3 रु 4 थर आपण एहार सेवन करंतु। देखिबे आपनकु निश्चित फायदा मिलिबो। आपणकर थंडा कफ एवं काश भली समस्या तुरंत भल होई जिवो। एहाकु निश्चय थरे प्रयोग करी देखंतु। एबे आपनकु एही वीडियोटी किपरि लागिला हमकु निश्चय कमेंट करी जणांतु। वीडियोटी को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।